الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. सरकार दोआल नूर मुजस्म शाह बनी आदम रसूल अलैहि सल् वसल्लम पर पक पढ़ने के फ़ाइल बेशुमार हैं बरक़ा बेबह हैं मौला कायन अली मरतजा शेर ख़ुदा कर रमल वजह करीम आफरमाते हैं कि हर शख़्स की दुआ पर्दे में होती है यहाँ तक के वो हज़रत महमद मुस्तफ़ा वसल्लम और आपकी आल पक आल पर दरूद पड़े हैं उनके मौला के उन पर करोड़ों दरूद उनके अहाब इतरत लाखों सलाम सलूल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि सल्ला वसल्लम आइए कुरान पाक में जो फ़ज़ाल अहल बैत हैं आ, उनका सबूत और अहले बैत से कौन कौन मुराद हैं अहल बैत के बारे में इन शुक समाज फरमाते हैं अल्लाह पाक पारा नंबर बाईस अहज़ाब आयत नंबर तैंतीस में इर्शाद फरमाता है إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا यानी अल्लाह पाक तो यही चाहता है कि अह नबी के घर वालों तुमसे हर नापाकी दूर फरमा दे और तुम्हें पाक करके खूब सुथरा कर दे अल्लाह अकबर तो खजानरफ़ान शरीफ़ में इस आयत मुबारक की तफसीर में कुछ यूँ लिखा है कि अहल बैत में नबी पाक सल्ला वसलम की अजवाज मतहरात यानी पाक बीबियाँ और ख़ातन जन्नत सैदा फ़ातमत जहरा रदील तन और मौला अली करमल तजहालकरीम

अल्लाह पाक चाहता है कि तुम से बुरी बातों और फोश यानी गंदी चीजों को दूर रखे और तुम्हें गुनाहों के मैल कुचैल से पाक कर दे अदो के नात में इमाम अहमदाखान बी रमत के भाईजान आप लिखते हैं उनकी पाकी का खुद पाक करता है बयान आया तु ही से राहिर है शान बैत अमा सयद मोहम्मद नईमुद्दीन मुरादबादी रहा फरमाते हैं ये आयते करीमा अहल बैत के फाइल का सरचमा है मम्बा है इसे इनके बुलंद मकाम और ऊंची शान का इजहार होता है और फरमाते है, मालूम होता है कि तमाम घटिया अखलाक और नापसंदीदा हालतों से उनकी तत्हीर यानी पाकी फरमाई गई है बात हादीसी मुबारक में मरवी है कि आहले बैत नार, जहन्नम इन पर हराम है और यही इस आयत का फायदा और समरा है और जो जो चीज उनके अहवाल शरीफा यानी शराफत वाली हालतों के लायक ना हो उससे उनका परवरदगार इन्हें महफूज रखता है और बचाता है तो जो है अहल बैत पाक की शान बहुत बुलंद है कुरान पाक की आयत मबारक इस पर गवाह है शाहिद है तो ने सहाबा और अहल बैत अल बैत में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम औलाद और अजवाज मतहारात यानी पाक बीबियाँ भी शामिल है। मुफ्ती हैं मुफ्ती अहमियार खान आईमी रम् तरमाते हैं मरातलमनाज में कि ख्याल रहे कि पाक बीबियों का अहले बैत होना कुरानी आयात साबित है आ बस बीबी आशा सिद्दीक़ा तयबा तो ताहिर रजी अल्लाह ती इमानफरो हिकायत बयान करके ना तो इसको हम मूफ़ करते हैं क्योंकि ये अहले बैत में शामिल हैं तमाम मुसलमानों की अम्मी जान सहिया बिनते सहाबी तय्यबा तोहिरा आबिदा जाहिदा यानी इबादत गुजार थी दुनिया से बेरगबत थी बल्कि मुझ तहिदा थी बहुत बड़ी आलिमा थी बीबी आयशा बीबीआ तयबा ताहिरा रजी अल्लाह तार खौफो खुशियत का गलबा था रो रही थी कि साहबी बिन सहबी सईद अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तन आप ने आकर अर्ज किया कि आपको मुबारक हो खुश हो जाइए खुदा की कसम मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि रसूल को फरमाते हुए सुना है कि आयशा जन्नती है ये सुनकर अम्मी जान सहीदना आयशा सिद्दीक तोयिबा ताहिरा, जाहिदा आबिदा ताला रदील इरशाद फरमाया फ़र्रजता अन फर्रजल अन का यानी तुमने मेरा गम दूर किया अल्लाह पाक तुम्हारे गम दूर करे और मुल्ला अली काली ताला त आप हदीसी इस हदीस पाकिस्से आयशा जन्नती है कि तहद फरमाते हैं इस बात में कोई शक नहीं कि सीदतना आयशा सिद्दीक़्यबा तोहिरा रदी अल्लाह जन्नत में सरकार दो के साथ बुलंद दर में होंगी उनकी पाकी का खुदाए पाक करता है बयान आयाए तोहिर से जाहिर है शानी अहल बैत तो अहिल बैद की शान कुरने पाक भी बयान फ़रमाता है अहबैद की शान अहादीसी मुबारक में भी मज़कूर है अल्लाह पाक हम सब को अहल बैद से पक्की सच्ची महब्बत नसीब फरमाए और इनके नक्श कदम पर चलते हुए इस्लाम की सरबुलंदी के लिए काम करने की तोफ़ी अतः फ़रमाए आमीन बिजाहिन नबी जिलमी सल्हुस